कितनी ही ज़बरदस्त खांसी जुकाम यानी कोल्ड एंड कफ हो, अगर आपने ये 5 मिनट में बनने वाली रेमेडी बना के खा ली तो एक बार में ही आपको 60% से ज़्यादा आराम मिल जाएगा। और 3-4 दिन लगातार दिन में 1-2 बार बना के खाएं तो आपका कोल्ड एंड कफ पूरी तरह ठीक हो जाएगा। ये रेमेडी आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भी इम्प्रूव करती है, तो अगर आप ठंड के मौसम में इसे अपनी डाइट में शामिल कर लें तो आपको कभी कोल्ड एंड कफ होगा ही नहीं। तो चलिए फटाफट से कोल्ड एंड कफ के लिए रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं। एक कढ़ाई में लेंगे 1 चम्मच घी और इसमें डालेंगे 1 कप बाजरे का आटा। बाजरे के आटे को मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। 2-3 मिनट में बाजरे का आटा भुन जाता है और जब ये भुन जाता है तो इसमें से खुशबू आने लगती है और इसका कलर हल्का चेंज हो जाता है। तो आप देखेंगे बाजरे का आटा अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच के करीब मुलैठी पाउडर और डालेंगे 3/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर। इन्हें मिक्स करें और हल्का सा भुनें। बस अब गैस बंद कर दें और इस मिक्सचर को कढ़ाई से निकाल लें। अब इसी पैन में आधा चम्मच घी और डालेंगे और फिर इसमें डालेंगे आधा कप गुड़। गुड़ को इसमें मेल्ट कर लेंगे। गुड़ को मेल्ट करते टाइम पर फ्लेम मीडियम लो रखेंगे ताकि गुड़ जले नहीं। तो गुड़ मेल्ट हो गया है, गैस को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें अब डालेंगे मिक्सचर। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें ताकि ये ड्राई नहीं रहे। तो करीब इसमें हमने आधा कप पानी मिलाया है। तो आप देखेंगे ये बिल्कुल स्मूथ हो गया है, एकदम हलवे की जैसे। अगर आपको थोड़ी बहुत भी खांसी या गले में खराश की प्रॉब्लम हो रही हो तो इस रेमेडी को एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। आप देखेंगे एक बार में ही आपको बहुत इम्प्रूवमेंट नज़र आएगा। तो बस ये बन करके तैयार है। अब गैस बंद कर दें और गर्मा गर्म इसे सर्व करें। ऊपर से आप चाहें तो थोड़े से कटे हुए बादाम डाल सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगली बार, और तब तक के लिए ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।